सो ही गाइस, ये है JBL Go और इसको ख़रीदे हुए मुझे 2-3 साल से ज़्यादा हो गए हैं। और अभी जो इसका साउंड है ना वो थोड़ा सा फटा फटा आता है, तो आज हम इसको रिपेयर करके बताएंगे आप इसको कैसे रिपेयर कर सकते हो। पहले मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ किस टाइप का साउंड अभी कर रहा है। मैंने ऑक्स केबल से कनेक्ट किया PC को, तो ब्लूटूथ से भी वैसा ही साउंड होएगा। तो एक बार एनसेस म्यूज़िक एक चला लेते हैं। तो गाइस, अभी आप लोगों ने यहाँ पे देखा ये किस टाइप का साउंड कर रहा है। तो क्या करते हैं हम लोग, इसको पहले ओपन कर लेते हैं। तो सबसे बड़ा टास्क है इसको ओपन करना, क्योंकि यहाँ पे ना कोई स्क्रू है ना कुछ भी है, और कहाँ से ओपन होता है ये पता नहीं चलता। तो लाइक ये वैसे ही ओपन होता है जैसे कि स्मार्टफोन होता है आज के डेट में, क्योंकि उसका बैटरी पैनल तो ओपन नहीं होता। तो फ्रंट के साइड से ही ओपन होता है उसका, डायरेक्ट डिस्प्ले साइड से। तो वैसे ही इसको भी यहाँ से ओपन करना पड़ेगा। तो मैं आपको बताता हूँ, आपको एक नाइफ़ या फिर नेल कटर कुछ भी आप अगर ले लोगे तो उससे आप ये ओपन कर पाओगे। तो जल्दी से मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ओपन करते हैं। तो ऐसे एक नाइफ़ ले लेते हैं और नाइफ़ के थ्रू उसको ओपन करने की कोशिश करेंगे। यहाँ से आपको ओपन करना पड़ेगा, लाइक यहाँ पे आपको ऐसे डालना पड़ेगा और ऐसे इसको निकालने की कोशिश करना पड़ेगा। और ये थोड़ा सा मतलब रिस्की हो सकता है, बट हाँ यहीं से ये ओपन होगा। तो मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो गैस, ये आप देख सकते हो यहाँ पे निकलना चालू हो गया है। तो ये जो रबर है ना, इसके अंदर में एक वाइट कलर का आपको प्लास्टिक दिख रहा होगा। तो उसके अंदर हम लोगों को नाइफ़ या फिर जो नेल कटर है उसको डालना है इस टाइप से, वो आपको दिख रहा होगा। और उसके बाद ये निकलना शुरू हो जाता है। थोड़ा सा मेहनत आपको करना पड़ेगा और बस ऐसे निकाल के थोड़ा सा और ट्राई करते हैं। तो ये चीज़ हमको सब साइड करना पड़ेगा, एक साइड से तो निकल गया है। तो इतना निकल गया है और ये शायद कुछ से चिपकाया हुआ है, मे भी हो सकता है। बट उसके बाद ये आप देख सकते हो निकलना स्टार्ट हो गया और बहुत ही ख़तरनाक टाइप से लगा हुआ था ये। तो बहुत ज़बरदस्ती आपको नहीं खींचना है, प्यार से निकालने की कोशिश करना है, क्योंकि ये जो है ये टूट भी सकता है। ठीक है, तो इसको हम लोग वापस से थोड़ा सा दबा देते हैं। ये निकल जाएगा ऐसे, मेटल का ये। उसके बाद गाइस, यहाँ पे जो कटआउट है आपको पता होगा, जैसे लाइक JBL ऐसे लिखा हुआ है ना, तो ये इधर ही से लगेगा वापस। तो यहाँ पे इसके कुछ कनेक्शन वगैरह पार्ट है, आप देख लेना। तो सिंपली आपको इसको हटाना पड़ेगा। ये सब आप देख सकते हो, मैंने इसको खोल दिया है। और यहाँ पे फटाफटा साउंड क्यों आ रहा था उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। होप सो आपको ये सारा कुछ शो कर रहा होगा। तो यहाँ पे आप लोग देखना गाइस, यहाँ पे ये जो बॉक्स है वो फटा हुआ है, ये दिख रहा है। होप आपको दिख रहा होगा, मे बी को मैं एक बार दिखा रहा हूँ। हाँ, ये आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे फटा हुआ है, ये देखो। हाँ, ये फटा हुआ है, इसीलिए ये ऐसा साउंड कर रहा है। बहुत ही नाजुक चीज़ होता है ये। और ये यहाँ भी फटा है, देखो यहाँ पे। तो बहुत ज़्यादा फुल साउंड में इसलिए बोलते हैं ना, स्पीकर को हमेशा से फुल साउंड में नहीं चलाना है, यही रीज़न है उसका। तो बस यहाँ पे भी फटा है और इतना पूरा फटा हुआ है, ये देख सकते हो। तो इसको आप कैसे ठीक करोगे, क्योंकि आप इधर का मत फाड़ देना, मैं आपको बता रहा हूँ अब आपको इसको कैसे ठीक करना है। बहुत सिंपल सा है, थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो सिंपली ये अपने पास एक टेप है, इसको लाइक प्लाईवुड में सनमाइका चिपकाते हैं उसके लिए यूज़ करते हैं ना, वाइट वाला टेप। पता चल गया होगा, बेसिकली मेरे को नाम याद नहीं है, आप लोग कमेंट कर देना नाम याद होगा। तो यही वाला टेप अपन यूज़ करेंगे। तो हम लोग इसको ऐसे यूज़ करेंगे, लाइक इसको छोटा छोटा पीस में काटेंगे और यहाँ पे जो फटा हुआ है ना वहाँ पे चिपकाएंगे। तो पहले कट कर लेते हैं फटाफट।
तो इसको ऐसे धीरे धीरे ऐसे प्यार से लगाना है। बहुत प्रेस बिल्कुल मत करना, प्यार से लगाना, क्योंकि फटा हुआ इधर उधर तो प्रॉब्लम कर सकता है आपको। यहाँ पे इसको ऐसे लगाना है। ऐसे लगाना कि एयर जो है वो बाहर ना आ पाए। लेट्स ट्राई करके देखते हैं। Close your ears, never learned your lesson, and nobody cares. That's what you're here for. Here to make me miserable. I know you get joy out of it. You heard me, but call me the same names again. You know I never let go, and that's so unforgivable. I know you ruined my childhood. You hurt me and do it all over again. तो फाइनली गाइस आप लोगों ने देखा कैसा फटाफटा साउंड कर रहा था ये, और आपके सामने मैंने इसको वो जो वाइट वाला टेप था वो लगा कर बनाया है, और अब ये बहुत मस्त साउंड कर रहा है। अभी मैंने आपको साउंड भी इसका सुनाया। सो होप गाइस आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद में आया होगा। अगर आपको कोई भी क्यूरी है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो, फिर कमेंट कर सकते हो, मैं आपको ज़रूर से रिप्लाई करूँगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।